नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे अस्टाकाइन डीएक्स सिरप के बारे में, जिसका कंपोजिशन है डेक्स्ट्रोमेथोफेन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरोफेनेरामिन मैलिएट एंड फेनिलफ्यूरिन हाइड्रोक्लोराइड। यह एक शुगर फ्री सिरप होता है, अतः जिसको शुगर है वो भी इस सिरप का प्रयोग कर सकता है। इसका यूज फॉर ड्राई कफ के लिए करते हैं, अर्थात सूखी खांसी के लिए। जैसे एलर्जिक रिएक्शन हो जाए, जैसे छींक आना, नाक बहना, आँखों से पानी आना, गले में खुजली होना या नाक बंद हो जाने में इसका यूज कर सकते हैं। इस सिरप का उपयोग आप अपने डॉक्टर के सलाह पर ही यूज़ करें। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे नाउज़िया हो गया, वोमिटिंग हो गया, ड्राई माउथ हो गया, स्टमक पेन जैसी समस्या हो सकती है।